और ये सब खूब बनाते हैं। दमोह में नहीं, हम पूरे बना के तुम दमोह जिले में नहीं मिल रही, दमोह जिले में नहीं। जो देखो दोस्तों, आज का दिन मेरे लिए बहुत खास है क्योंकि आज मेरा से पार्सल आ चुका है। अभी अपन पार्सल लेने के लिए जा रहे थे। आज सुबह भैया का कॉल आया था पार्सल वाले, वे बोल रहे थे आपका पार्सल आ चुका है। सुबह से अपन लगे थे काम में, व्यस्त थे, तो हमने बोला कि हमारी शॉप पर आप पार्सल रख दो, हम अभी पार्सल आ जाएंगे लेने के लिए। अभी अपन काम से हो चुके हैं फ्री, अब जा रहे हैं पार्सल लेने के लिए। आप और के लिए दिखाएंगे पार्सल में क्या है। आप पार्सल देखकर चौंक जाओगे। पार्सल में ऐसा हमने कुछ बुलवाया है। चलो तो अपना पार्सल लेने के लिए चलते हैं। चलो तो अपन चलते हैं, गाड़ी को उठा लेते हैं, उसके बाद चलेंगे अपन सीधा पार्सल लेने के लिए। दोस्तों, अपन ने गाड़ी को बगल में लगा लिया है, उसके बाद खोलेंगे गेट, फिर चलेंगे अपन पार्सल लेने के लिए। वीडियो के एंड तक जरूर बने रहें क्योंकि पार्सल में ऐसा कुछ खास है, आप ये देख कर चौंक जाओगे। चलो बस दोस्तों, अपन चलते हैं पार्सल लेने के लिए। बाय ना, कितनी भीड़ है, पंप चालू तो है, दे तो रहा सब, दे तो रहा डीजल। दोस्तों, आज मुझे अकेले ही वीडियो शूट करना पड़ रहा है। हमारे मुंशी अभी काम में व्यस्त थे, इसलिए इस वीडियो में मुंशी को नहीं दिखा पाएंगे। ये रहा अपना फुटेरा स्कूल। दोस्तों, आप देख सकते हैं, ये अपना स्कूल है फुटेला वाला, और उसी के जस्ट सामने अपना एक वेयर हाउस बना हुआ है। दोस्तों, आज हमारे मुंशी नहीं है, सिर्फ वीडियो बनाने में थोड़ी समस्या जा रही है। आप और वीडियो को इसकी मदद करें। दोस्तों, वीडियो को पूरा ज़रूर देखें क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है। दोस्तों, आप औरों के लिए दिखाएंगे फुटेरा अपन पहुँचने वाले हैं। दोस्तों, कुछ ही समय में अपन फुटेरा पहुँचने वाले हैं। अभी चल रहे हैं अपन रास्ते में। ऐसो के अपन रिटर्न भी करें तो फ्री साइड से खुल बच्चे जाए खुल जाए पन्ने कर यूट्यूब भी जाए यूट्यूब वगैरह मुझे ना कॉल लो इतने का टीपी को दे मुझे निकाल एक मिनट लोग आते हैं जो क्या गया ट्विटर पे देख कहा नेक्स्ट वे अच्छा ट्विटर का चले। कंपनी। दोस्तों, आप देख सकते हैं हमने अपने प्रोडक्ट को ले लिया है। ये रखा अपना प्रोडक्ट। अपन चल रहे हैं अब घर के लिए। हरिओम भैया की शॉप से अपन ने पार्सल उठा लिया है, अब जाएंगे घर के लिए। आप दोस्तों, अपन पार्सल को ले आ चुके हैं घर पर। अब इसको अपन खोल कर दिखाएंगे आप औरों के लिए क्या क्या हमने पार्सल के अंदर है, आप औरों के लिए बुलवाया है। कमेंट में ज़रूर बताना आप औरों के लिए पार्सल कैसा लगा। अपन अभी टेप खोल लेते हैं पार्सल का। इसमें ऐसा सामान है, आप देखकर चौंक जाओगे। सबसे पहले अपन इसका टेप खोलते हैं। टेप खोलने के बाद आप औरों के लिए दिखाएंगे। टेप खोल लेते हैं। इसके बाद देखिए दोस्तों, अपनी तिजोरी खुल गई है। तिजोरी खुलने के बाद देख सकते हैं आप, पूरा म्यूजिक सिस्टम का सामान अपन ने बुलवाया है। दोस्तों, आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का अपन ने सामान बुलवाया है। आप औरों के लिए देख सकते हैं। आपको एक एक करके दिखाएंगे क्या क्या हमने बुलवाया है। दोस्तों, आप देख सकते हैं, इस पर 15-15 इंची की टॉप चला सकते हैं आप औरों के लिए दिखाएंगे। एक बोर्ड है 4044 IC वाला, बहुत ही पावरफुल बोर्ड है ये दोस्तों। और ये रहे अपने ब्लूटूथ पैनल, देख सकते हैं। ये इम्पोर्टेंट ब्लूटूथ पैनल है, जो मार्केट में मिलता है वो नहीं है। इसकी 6 मंथ की वारंटी भी है। और दोस्तों, आप देख सकते हैं, ये बेस्टेबल का बोर्ड है। आप औरों के लिए दिखाएंगे पूरा एम्पलीफायर कंप्लीट करके।
दोस्तों आप देख सकते हैं ये रहा ट्यूटर, जो कि कुछ इस प्रकार से दिखता है। आप और के लिए दिखाएंगे। आप देख सकते हैं ये भी बहुत पावरफुल ट्यूटर है दोस्तों, ये 150 वाट में है। इसके बाद दोस्तों आपको और दिखाएंगे। ये अपन ने ट्यूटर बुलवाए हैं, इससे अपन घर पर म्यूजिक सिस्टम तैयार करेंगे और आप लोगों के लिए दिखाएंगे। अगर आपको भी म्यूजिक सिस्टम बनवाना है तो बनवा सकते हैं। दोस्तों ये देख सकते हैं, ये रहा अपना कैबिनेट। इसमें अपन पूरा एक एक करके प्लेट लगाएंगे और एक पावरफुल एम्पलीफायर बनाकर आप लोगों के लिए दिखाएंगे। फुल वीडियो देख सकते हैं दोस्तों, ये रहा अपना कैबिनेट। इसका लुक कुछ इस प्रकार है। इसका वेट 700 से 800 ग्राम के समथिंग है, बहुत हैवी है। आप देख सकते हैं, इस पर आप चढ़ भी जाओगे तो ये लफेगा नहीं। इसके बाद एक पट्टी और इसके बेस ट्रेबल के बटन और पूरे स्क्रू साथ में आते हैं। आप औरों के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना है। आप औरों के लिए पूरा कैबिनेट फिट करके दिखाएंगे और बजा कर भी दिखाएंगे। इसके लिए दोस्तों आप देख सकते हैं पीछे कूलिंग फैन और अपन को कनेक्ट करने के लिए और भी ऑप्शन दिए गए हैं। फुल करो दोस्तों, आप औरों के लिए डिटेल वीडियो बनाएंगे। वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल के लिए सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों, ताकि आप औरों के लिए पूरा डिटेल वीडियो बनाएंगे। धन्यवाद।